हेलो गाइस, मैं प्रियंका, आपका मेरे किचन में स्वागत है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम इस ठिठुरती ठंड में कड़क वाली चाय बना के तैयार करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज हम इस ठिठुरती ठंड में कड़क सी चाय आज हम बनाएंगे। देखिए, हमने ये लौंग ले रखा है। लौंग बहुत ही फायदा करता है, बॉडी को भी बहुत ही गर्म रखता है। इसको आप रोजाना यूज चाय बना के इस तरीके से चाय बना के यूज करें। तुलसी के हमने पत्ते ले रखे, भी बहुत ही फायदा करता है। आपको पता है तुलसी जी के बारे में कि तुलसी के पत्ते कितने फायदेमंद है। और ये लौंग है, दांतों को तो बहुत दांत में कभी कीड़े नहीं लगेंगे। अब लौंग यूज करेंगे और ये तुलसी जी के पत्ते जो यूज करेंगे, कभी दांत कभी नहीं खराब होंगे। ठीक है। और ये हमने अदरक ले रखी है। अदरक के बारे में भी आपको पता है कि अदरक भी बहुत ही फायदा करता है। चलिए अब कड़क सी चाय बनाना स्टार्ट करते हैं। अरे देखिए, हमने ये एक गिलास पानी, हमने एक गिलास जो है कांच की गिलास जो हमने ले रखी है, हमने इससे एक गिलास हमने पानी ले रखा है। अब इसको हम चूल्हे पे रखेंगे पानी को उबलने के लिए। देखिए, हमने चूल्हे पे पानी को रख दिया। हम चूल्हे को ऑन कर देते हैं। पानी में अच्छे से उबाल आने लगे और हम इस समय डाल देंगे ये जो हमने तुलसी के पत्ते ले रखे हैं, इसे हम डाल देंगे। हमने जो ये लौंग ले रखी है, लौंग डाल देते हैं इसमें। आप रोजाना एक लौंग सुबह और एक लौंग शाम को मुंह में डाल के रखें। इससे दांत बहुत ही मजबूत होंगे, कभी दांतों में दर्द नहीं होगा। जिसके दांत खराब हो रहे हैं उसके भी दांत में कभी दर्द नहीं होगा, दवा कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से आप लौंग को जरूर यूज करें, बहुत ही फायदा करता है लौंग। अब इसमें अदरक को हम घिस देते हैं। देखिए, हमने पतला वाला कद्दूकस ले रखा है। हमने अदरक को पहले से ही धुल के रखा था। अब इससे हम अदरक को इसमें डाल देते हैं जरूरत के अनुसार। जैसा आप अदरक कम ज्यादा पसंद करते हो उसके अनुसार हम अदरक को डाल देते हैं। इस तरीके से इसे डाल के हम 5 मिनट तक अच्छे से पानी में इसे पकाएंगे। आप इस तरीके से ठंड में बना के रोजाना चाय पीजिए, बिल्कुल शरीर फिट रहेगी। देखिए, थोड़ा सा अदरक और हम डाल देते हैं। बस इतना ही। हमने 1.5 गिलास पानी के अनुसार दूध और पानी मिला के पूरा 1.5 गिलास है। इस तरीके से आप चाय बनाइए। चाय बहुत ही टेस्टी बनके एकदम कड़क चाय बनके तैयार होगी। देखिए, अब इसे अच्छे से इसमें उबाल आना चाहिए। देखिए, 5 मिनट हो गया है, कैसे उबाल आ रहा है। इस समय हम दूध डाल देते हैं। देखिए, हमने जो दूध ले रखा है, हमने दूध को डाल दिया। पॉइंट बढ़ा देते हैं कि दूध डाले हम अच्छे से उबाल आना शुरू हो जाए। देखिए, 2 मिनट हो गया है उबाल आते हुए। इसको हम थोड़ा चूल्हे को कम कर देते हैं। अच्छे से इसे हमें 5 मिनट तक उबाल लेना है, कम पे ही। इस तरीके से चाय बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा, एकदम कड़क चाय तैयार होगा। ठंड में चाय इस तरीके से बनाएं। अब इसे 5 मिनट तक हम कम पे ही रख के चाय को बना इस तरीके से बना के हम चाय को तैयार करेंगे। देखिए, 5 मिनट हो गया है इसमें उबाल आते हुए। अब इस समय हम चाय की पत्ती जो हमने ले रखी है, अब इसे हम डाल देते हैं। अब इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। ऐसे ही चाय में उबाल आता रहेगा। देखिए, इसे उबाल आते हुए 5 मिनट हो गया, हमने कम पे उबाला है। अब इस समय हम डाल देते हैं इसमें चीनी। मीठे के अनुसार हमने इसमें चीनी डाल दिया। अब इससे ज्यादा नहीं डालना है, जैसा आप मीठा पसंद करते होंगे उसके अनुसार आप इसमें चीनी डालें। देखिए, अब अच्छे से जो हमने चीनी डाला है वो चीनी पक जाए, उसके बाद से हमारी जो चाय हम बना रहे हैं वो हमारी चाय तैयार हो जाएगी। अब देख सकते हैं कलर इसका। हमने टाटा टी गोल्ड चाय पत्ती हमने ले रखी है उस कंपनी का। देखिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर का है, स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। चाय पत्ती जो है उस टाटा टी गोल्ड की। देखिए, आप देख सकते हैं कितना कड़क चाय बनके तैयार हुआ है। अब इसे ऐसे ही हम उबाल लेंगे 2 मिनट और। देखिए, चाय तैयार हो गई है। अब हम चूल्हे को बंद कर देते हैं। अब इसे हम ग्लास में छान के उसके बाद से हम कांच वाला जो ग्लास ले रखे हैं हम उसमें हम छानेंगे। देखिए, पहले हमने ये जो स्टील की ग्लास ले रखी है इसमें हम छान लेते हैं चाय को। देखिए, बहुत इस तरीके से आप चाय जरूर बना के पिए, बहुत ही फायदा करेगा, शरीर फिट रहेगी। देखिए, अब इसे हम ग्लास में डाल देंगे। हमने जो कांच का ग्लास ले रखा है अब इसमें डाल देना है। अब हम दूसरे वाले में डाल देते हैं।
देखिए हमने चाय को बना के तैयार कर लिया। आपको हम पास से दिखाते हैं। देखिए हमने कड़क चाय बना के ठंड के लिए तैयार कर लिया। अगर आपको रेसिपी समझ में आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।